आइए हम ह्यूमन हेल्थ डॉक्टर जी चंद्र मिश्रा पर बात कर रहे हैं और आप इसको चैनल को सर्च करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हम और आप बात करते रहें। हम ब्रोंकाइटिस पर बात कर चुके कि ब्रोंकाइटिस कैसे होती है। जब भी कोई एलिमेंट, चाहे वो धूल के कण हो, किसी के साथ मिलकर के कोई बैक्टीरिया जब अंदर एंटर करने की कोशिश करता है तो 3-4 बैरियर उसको रोकते हैं और गार्ड्स रोकते हैं और उसके बाद ब्रोंकाइटिस तक अगर वो पहुंच गया तो ब्रोंकाइटिस रोकते हैं उसको और वो अपने अंदर वो ले लेते हैं तो ब्रोंकाइटिस हो जाती है। और जब भी हवा में कोई गंदगी होती है, ऑक्सीजन की कमी होती है तो हमें सफोकेशन होने लगता है, हमें घुटन महसूस होती है। तो अब हम बात कर रहे हैं कि हमारे ब्रोंक्यूल्स ने उन्हें रोका और वो नहीं रुके। और कोराइजा है, सीजनल बीमारियां हैं, तमाम फ्लू है, एपिडेमिक फ्लू फैल जाता है कभी कभी। एपिडेमिक फ्लू वही होता है कि एक दूसरे के संपर्क में आए और वो वायरस जो है एक से दूसरे में ट्रांसफर हो जाता है, उससे बचना चाहिए। और अब हम बात करेंगे और दूसरी बीमारियां जो होती हैं इससे, काली खांसी, कफ जो होता है, और ऐसा कफ जो मुश्किल से ठीक होता है। क्यों? क्योंकि वो एक स्पेशल बैक्टीरिया द्वारा फैलता है और वो पर्टिसिस होता है, पर्टिसिस जो कहते हैं उसको, और वो हुपिंग कफ कहलाता है। कुकर खांसी, कुत्ते जैसी खांसी, खांसते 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 बच्चे का मुंह लाल हो जाता है, आंखें लाल हो जाती हैं, उसको पलटी आ जाती है। ज़्यादातर ये बच्चों को होता है और ये महीनों नहीं जाता। और इसके इलाज के लिए बच्चा जो कुछ खाता पलट देता है, खाना खाने के बाद ज़्यादा, सुबह शाम ये खांसी ज़्यादा उठती है, खाने के बाद ज़्यादा उठती है, तो आप फिजिशियन के पास जाइए और वो आपको एंटीबायोटिक और कफ सिरप दे करके इसका इलाज कर देगा और उसको ज़्यादा दिनों भर तक, क्योंकि ये एपिडेमिक है, ये एक के बाद दूसरे बच्चे में लग जाएगी, तीसरे बच्चे में। इसका जितनी जल्दी हो सके बचाव करिए। और उस बच्चे को जिसको खांसी होगी उसका खाना पीना बर्तन तब तक अलग रखिए जब तक वो ठीक नहीं हो जाता। जैसे ठीक हो जाए उसको सारे बच्चों में, और तब तक उस बच्चे का ये बचाव रखिए कि दूसरे बच्चों के साथ खाना ना खाए, दूसरे बच्चों के साथ पानी न पिए, तो दूसरे बच्चों में वो नहीं जा पाएगा। और इसी तरह की बीमारी कई हैं हमारी, जो हमारे बच्चों को या बड़ों को लग जाती हैं। और उसमें इन्फ्लुएंजा भी है, कभी कभी ये आ जाता है, एपिडेमिक इन्फ्लुएंजा कहलाता है, एक को लगा फिर दूसरे को लगा, वायरस फैलता चला जाता है। तो उन सब चीज़ों से हमें बचना है। तीसरी चीज़ और है कि फेफड़ों में जो खून जाता है वो खून वहाँ से फिल्टर होकर के हार्ट में जाता है, हार्ट से भी आता है खून। तो फेफड़ों में से प्योर खून होके हार्ट को जाएगा और हार्ट से फिर पूरे शरीर में फैला दिया जाएगा। और जो खून ऑक्सीजन पूरे शरीर को दे के आया है वो वापस हार्ट में आएगा, हार्ट से फिर फेफड़ों को दिया जाएगा, फिर फेफड़े उसमें ऑक्सीजन भरेंगे, फिर वो खून फिर हार्ट में जाएगा, हार्ट फिर उस पूरे खून को पूरे शरीर में पंप करेगा और रोम रोम की जड़ तक वो खून पहुंचना चाहिए, इतना प्रेशर होता है। अब हार्ट कहते हैं ब्लड प्रेशर होगा, ब्लड प्रेशर का मतलब है हार्ट पर कितना प्रेशर है जिससे वो शरीर के रोम रोम की जड़ तक उस खून की बहाव को पहुंचा दे बहुत तेजी से। लिवर में भी जाएगा ये, किडनी में भी जाएगा ये, लंग्स में भी जाएगा ये, पूरे शरीर के रोम रोम में वो ब्लड जाएगा। वहाँ से जो गंदगी है उसे लेके आएगा, यहाँ से जो ऑक्सीजन है उसे लेके जाएगा, उनको ऑक्सीजन देगा, वहाँ उनको एनर्जी देगा। हार्ट की मसल्स में भी जाता है, किडनी में भी जाएगा, लंग्स में भी जाएगा, हर जगह जाता है। और आँखों में भी जाएगा, पूरे बदन में वो ऑक्सीजन लेके जाएगा और वहाँ से गंदगी लेके आएगा। और वो सब ला करके किडनी से बाहर फेंक दी जाएगी। अगर केमिकल है तो सॉलिड है, केमिकली उसमें वेस्ट होता है तो वो किडनी से फिल्टर कर दिया जाएगा। बाद बाकी अगर कोई चीज़ ऐसी पहुंच गई है तो किसी भी अंग को वो खराब कर देगा। तो अब हमें देखना ये है कि हमारे फेफड़े कितनी ऑक्सीजन लेते हैं और कितनी हमें ज़रूरत है। अगर हमारी ज़रूरत के हिसाब से हमारे फेफड़े ऑक्सीजन नहीं ले पा रहे तो हमें क्या है, जल्दी जल्दी सांस लेनी पड़ेगी कि जल्दी जल्दी। फेफड़े ये चाहते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन सप्लाई करें और वो फेफड़े जो है ना फिर वो सांस रोग कहलाएगा। क्या हो गया,
अस्थमा हो गया। अस्थमा क्यों हो गया? क्योंकि वो फेफड़े कमज़ोर पड़ गए हैं, पूरी ऑक्सीजन शरीर के लिए जितनी चाहिए उतनी ले नहीं पा रहे हैं, और इसलिए वो जल्दी जल्दी काम करना पड़ रहा है उनको, और उसके साथ साथ हार्ट भी बीट ज़्यादा करता है। तो कभी कभी क्या होता है, ये सामान्य तौर पे तो जिसके फेफड़े कमज़ोर पड़ गए, लेकिन कभी कभी ये दौड़ने वाले जो है ना, रेसर्स, इनको होता है। ये रेसर्स को ब्रेडिकार्डिया ज़्यादा होता है। ब्रेडिकार्डिया का मतलब ये है कि हमारे फेफड़े तो चल रहे हैं कम और हार्ट ज़्यादा धड़क रहा है, बड़ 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 बड़ा हार्ट धड़कने लगता है, अचानक ही हार्ट बीट बढ़ जाती है और फिर शांत हो जाती है। तो ये जो एथलीट्स हैं, लास्ट में बुढ़ापे में जा करके इनकी इनके इनके अंदर ये बीमारी होना स्वाभाविक है। कोई आदमी जो बहुत लीवर करता रहा हो, उसको भी ये अस्थमा हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर इस चीज़ की कमी हो जाती है। और आगे जा कर के जो व्यवस्थाएं हैं वो हमारे सिस्टम की बदलती हैं, और उनमें अगर हमारा सामंजस्य नहीं है तो हमें सांस हो जाएगा, हार्ट का कुछ हो जाएगा, कभी कभी बॉल ब्लड डिसीज हो जाती है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, हार्ट की बॉल की डिसीज हो जाती है फेफड़ों की वजह से। फेफड़ों में ब्लड आएगा, ब्लड वापस जाएगा, पूरे शरीर में ऑक्सीजन फैलाएगा, पूरी शरीर की गंदगी बाहर निकालेगा, उसमें उसकी लिवर, किडनी सब मदद करते हैं कि किसी तरह से हमारी बॉडी की व्यवस्था ऑक्सीजन की ठीक बनी रहे। उसकी जिम्मेदारी, पूरी जिम्मेदारी फेफड़ों की है। तो फेफड़ों पर हम कोई काम ऐसा न करें जो फेफड़ों को गंदी हवा मिले। सिगरेट नहीं पिए, बीड़ी नहीं पिए, क्योंकि फेफड़ों का काम है वहाँ से ऑक्सीजन लेना, और आप उसे कार्बन डाइऑक्साइड दे रहे हैं उल्टा, तो वो तो जल्दी खराब हो जाएंगे। वो तो अपना काम करते हैं और उन्हें काम भी नहीं करने दे रहे हम, तो शरीर को तो जल्दी बैठ जाना। तो इसलिए मेरी प्रार्थना है कि ऐसा न करें कि हम फेफड़ों को गंदी हवा दें। दूसरे, हमारे इस समय तो वैसे ही पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, गाड़ियों का पॉल्यूशन है, हवा इतनी पॉल्यूटेड है कि पूछो मत। और उस समय हर शहर में, शहर की जो ज़िंदगी पॉल्यूशन में जा रही है, सब बच्चों के फेफड़ों में ऑक्सीजन की कमी है, हमारे बड़े बड़ों की जिम्मे, क्योंकि उसमें जो हवा में जो पेट्रोल और डीजल की जो गैसों की और तरह तरह की इंडस्ट्रियल फ्यूम्स सब हवा में तैर रहे हैं, और सब फेफड़े झेल रहे हैं हमारे फेफड़े। लेकिन हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि फेफड़ों को 24 घंटे में 2-3 घंटे तो कम से कम साफ हवा दे दें, जिससे वो अपनी रिहीलिंग करके दोबारा से उस संघर्ष में आपका साथ दें। और अगर आप उन्हें नहीं देंगे समय, तो वो आपका साथ नहीं दे पाएंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि फेफड़ों को हम साफ हवा 24 घंटे में 2 या 3 घंटे जरूर दे दें, जिससे हमें अस्थमा रोग नहीं होगा, जिससे हमारे अंदर ब्रेडिकार्डिया नहीं बनेगा, जिसके अंदर हमारे हार्ट की बीट्स बराबर ठीक बनी रहेंगी, और हमारे पूरे शरीर को ऑक्सीजन देने वाली मशीन ही जब खराब हो जाएगी तो हम किसी काबिल नहीं रहेंगे। हमें एक कदम चलना मुश्किल हो जाएगा, हमें हाथ उठाना मुश्किल हो जाएगा, हमें बात करनी मुश्किल हो जाएगी, बात बात में सांस फूलेगी। तो ऑक्सीजन का जो सेंटर है, ऑक्सीजन सप्लायर है, उसे बीमार मत होने दें। उसमें बीड़ी, सिगरेट, गांजा, तम्बाकू, कोई भी चीज़ ऐसी जो धुएं वाली है, पेट्रोल का धुआं, कोई भी धुआं इंडस्ट्री, उससे बचा के अपने फेफड़ों को हर हालत में रखना है। अगर वो नहीं बचा पाए तो हमारी फिर ज़िंदगी नर्क हो जाएगी। इसलिए हमारी प्रार्थना है कि आप इस सिस्टम को बहुत सेफ बचा के रखें, क्योंकि सबसे पहले नेचर के सबसे जल्दी और सबसे पहला संपर्क जो है वो हमारी सांस का, हमारे फेफड़ों का होता है। हम कहीं भी जाएं, हवा गंदी है, तुरंत हमें रिएक्शन होता है, छींकें आने लगती है, खांसी आने लगती है, उससे हम तुरंत बच जाएं। अब हम अगली एपिसोड में बात करेंगे। आप इस यूट्यूब चैनल को देखते रहिए, ह्यूमन हेल्थ, डॉक्टर जयचंद मिश्रा को सर्च करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, और हमारे साथ जुड़े रहिए। हम बहुत सारी बातें ऐसी हेल्थ एक्सीडेंट की बताएंगे जो कि आपको हरगिज भी हेल्थ एक्सीडेंट ना हो। धन्यवाद।